राम राम भाई सारे ने, मैं आपका अपना देसी कलाकार किसान रोटिया। तो आज हम लेते हैं 16 की ट्राई, देखते हैं कैसे चलता है। कुकर चल रहा है यो 18 की रो है, 4 या 5 सुराखा में खुलेगी। ये देखो हमारी रो, ये अपनी रो है। देखते हैं ट्रैक्टर दबेगा कि नहीं दबेगा। अब मीडियम के तीसरे गियर में लेंगे इसको। ये अपना 16 है, देखते हैं। ये तो आइलो का गियर हमने ला दिया मीडियम में, ला दिया हमने मीडियम में, और ये ला देंगे हमने तीसरे में। मन बापू गल्या खेत कमा के देखा से भारी सर पे बरोटा